स्टूडेंट्स नेक्स्ट पैराग्राफ स्टार्ट करेंगे। स्टूडेंट्स, आई लव द वे द स्काई लुक्स ऑन द ब्राइट एंड सनी डे एंड इवन व्हेन इट्स रेनी। आई लव द शेड्स ऑफ द ग्रे। मुझे अच्छा लगता है यानी प्यारा लगता है जिस प्रकार से आकाश दिखता है और एक उजले और धूपदार दिन में, और जब बरसात भी होती है तो मुझे स्लेटी के जो विभिन्न रंग हैं वो भी बहुत अच्छे लगते हैं। स्टूडेंट, हमने आज इसके 3 पैराग्राफ्स कंप्लीट कर लिए हैं और आप इसकी रीडिंग करेंगे अच्छे से 2 और 3 टाइम्स और इसको अच्छे से इसकी एक्सप्लेनेशन भी देखेंगे वीडियो के थ्रू। ठीक है स्टूडेंट्स, और कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट करेंगे, वीडियो को लाइक और शेयर करेंगे और कमेंट करेंगे।